एक बात पूछूं? कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कब से परेशान हो रही हूँ। जिनकी शक्ल मिलती है वो भाई बहन, जिनकी अकल मिलती है वो दोस्त, और ना जिनकी शक्ल मिलती है ना अकल मिलती है वो पति पत्नी। कुछ समझ में नहीं आ रहा है। प्लीज कमेंट्स में बताइए, मैं कंफ्यूज हूँ। कमेंट्स में बताना सही क्या है।